चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हर वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए। हेलो फ्रेंड्स, नेहा की पाकशाला में आपका स्वागत है। बारिश का मौसम है और इस मौसम में बड़े हो या बच्चे सभी को सूखी या गीली कफ वाली खांसी हो ही जाती है। तो आज मैं आपके साथ एक होममेड कफ सिरप बनाने का तरीका शेयर कर रही हूँ, जो कि बनाने में आसान है और बहुत ही इफेक्टिव है। और इस कफ सिरप को बच्चे, बड़े, बूढ़े हर कोई इस्तेमाल कर सकता है। तो चलिए पहले देख लेते हैं कि इस बहुत ही इफेक्टिव होममेड कफ सिरप को बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए। 40 तुलसी के पत्ते। तुलसी के पत्तों को आप अच्छे से धोकर इस्तेमाल करें। एक छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर। 2 इंच अदरक। अदरक को अच्छे से धोकर छील लें और छोटे छोटे टुकड़ों में काट लें। 5 से 6 चम्मच शहद और आधा नींबू। तो अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं। हमें सबसे पहले तुलसी और अदरक का रस निकालना है। तो इन दोनों चीज़ों को कूटने के लिए हम इसमें डाल देंगे अब इनको अच्छे से कूट लेंगे और बिना पानी के ही इनको कूटकर इनका रस निकालना है। पानी बिल्कुल भी मिक्स नहीं करना है। ये देखिए, तुलसी और अदरक को हमने अच्छे से कूट लिया है। अब कुटे हुए तुलसी और अदरक को हम छन्नी में डालेंगे और चम्मच से इस तरीके से प्रेस करते हुए इससे पूरा रस निकाल लेंगे। रस निकालने के बाद जो तुलसी और अदरक बचा है, इसको आप फेंकें नहीं। जब आप चाय बनाएं तो आप इसको चाय में डालकर इस्तेमाल कर लें। चाय बहुत ही बढ़िया बनेगी। अब हम ये शहद लेंगे और इसमें डालेंगे ये तुलसी और अदरक का रस। एक छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर और ये आधा नींबू भी हम इसी में निचोड़ देंगे। अब सारी चीजों को शहद में अच्छे से मिक्स करेंगे। सारी चीज़ें शहद के साथ अच्छे से मिक्स हो गई हैं और हमारा बहुत ही इफेक्टिव होममेड कफ सिरप बनकर के बिल्कुल तैयार है। आप इसे ड्राई और वेट कफ में रोज 2 से 3 दिन तक दिन में 3 बार 1-1 चम्मच लें। आपकी खांसी ऐसे गायब हो जाएगी जैसे कभी हुई ही नहीं थी। आप इस कफ सिरप को छोटे बच्चों को भी दे सकते हैं। छोटे बच्चों को आप केवल आधा चम्मच 2 से 3 दिन तक दिन में 3 बार दें। और अगर आपको लगता है कि बच्चों के हिसाब से ये ज़्यादा तीखा है तो आप इसमें थोड़ा एक्स्ट्रा शहद मिलाकर बच्चों को दे सकते हैं। ये कफ सिरप बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है और इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो आप इस होममेड कफ सिरप को जब भी आपको ज़रूरत पड़े तो बनाकर इस्तेमाल करें और अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। थैंक यू। हैव अ नाइस डे।